झारखंड की गलियों से एक आवाज आया है, झारखंड की गलियों से एक आवाज आया है, उठाओ नौजवानों इंकलाब। सवाल बनकर फिर उठूंगा, सवाल बनकर फिर उठूंगा, जो बन पड़े तो जवाब रखना, मेरा खून बेकार ना जाए, मेरे खून का महाराज किसका है, महाराज किसका है, बंगाल किसका है, गुजरात किसका है, बिहार किसका है, तो झारखंड सबके बाप का लगा है, झारखंड सबके बाप का लगा है। अनूप सिंह बोले तो कि जो झारखंड में पैदा हुआ वो झारखंड ही, हम अनूप सिंह के बोले चाहिए कि हॉस्पिटल में पैदा तो हॉस्पिटल होगा। ठीक है टोनी, ठीक है, मैं तो अपने घर जाने वाले टोनी का